जय हिंद, नमस्कार साथियों। ये आपको खेत में कुछ पक्षी दिखाई पड़ रहे होंगे जो कीड़े को खा रहे हैं। तो ये ठंड का मौसम है, मैं खेत में पानी लगा रखा था तो दूर दूर से ये पक्षी आकर के अपना पेट भर रहे हैं। तो दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि आप अपने घरों पे कुछ अनाज के दाने छींट दिया करें, बिखेर दिया करें, जिससे कुछ पक्षियाँ जैसे गौरैया हो गया और भी सारी पक्षियाँ हैं, बुलबुल है, ये सब आकर चुंगे और इस ठंडी में अपना भोजन आसानी से प्राप्त करें और वो अपना जीवन आसानी से चला सकें। तो धन्यवाद साथियों।